अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। प्यारे दोस्तों, इस तरह के जो अडाप्टर और सप्लाइयाँ हैं ना, जो कि 220 वोल्ट से 12 वोल्ट बनाते हैं दोस्तों, आजकल इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कसरत से किया जा रहा है। चाहे पंखा चलाना हो या कोई जनाब वाटर पंप हो या एयर कूलर हो, जो भी है ना दोस्तों, इसका इस्तेमाल कसरत से किया जा रहा है। दोस्तों, आज से मैं इसका एक मुकम्मल जो है ना इसकी रिपेयरिंग का कोर्स स्टार्ट करने जा रहा हूँ, जिसकी ये वीडियो नंबर 1 है। आज जनाब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकली मुकम्मल तौर पर समझाऊंगा कि ये जनाब अडाप्टर कैसे काम करता है, ये सप्लाई, और इसके कहाँ पर कौन सा फॉल्ट आता है। तो दोस्तों मुकम्मल वोल्ट डिटेल भी बताऊंगा। दोस्तों मैं मोहम्मद सीर और आप देख रहे हैं सी टेक्निकल ऑलराउंडर। तो चलो जनाब वीडियो स्टार्ट कर। अच्छा, तो दोस्तों जिस तरीके से मैं आपको जनाब इस सप्लाई की रिपेयरिंग सिखाने वाला हूँ ना, अगर आपने इसको मुकम्मल वीडियो को देख लिया तो आप इस तरीके से जनाब मुख्तलिफ सप्लाइयाँ जो होती हैं ना उनको रिपेयर कर सकेंगे, क्योंकि इसको जनाब काम करने का जो इनका फार्मूला होता है ना वो बिल्कुल एक ही होता है। ये इस तरीके से जनाब टीवी की जो सर्किट होता है वो भी काम करता है, एलसीडी के सर्किट हो या कंप्यूटर की सप्लाई हो, रिसीवर की सप्लाई हो, एसीडीसी पंखे का सर्किट हो, मोबाइल चार्जर हो, कोई भी सप्लाई हो ना वो जनाब इसी फार्मूले से काम करेगा। स्पेशली तौर पर आज की जो वीडियो है ना ये तकरीबन तमाम सप्लाइयों की मुश्तरका वीडियो होती है, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले जनाब अगर आपके पास इस तरह की सप्लाई है या अडाप्टर है तो पहले तो हमने ये देखना है कि यार इसका जो करंट है ना वो कहाँ से कहाँ पे जाता है। तो दोस्तों एक बात याद रखना कि जब भी हम यहाँ से 220 वोल्ट देंगे ना तो दोस्तों सबसे पहले जो करंट होता है ना सप्लाई का, इसका जो मेन टारगेट होता है वो होता है जनाब ये ब्रिज लगी हुई है एसी टू डीसी वाली, इसकी दरमियान वाली दो पिन्ने हैं ना दोस्तों, यहाँ पर इसका करंट जो है ना मेन 220 वोल्ट जो यहाँ पे आता है। अब दोस्तों सबसे पहले जब भी आप किसी भी सप्लाई को चेक करते हैं तो आपने सबसे पहले तो आपका टारगेट ये होना चाहिए कि आपका करंट इसकी दरमियान वाली पिनों पर आना चाहिए, कोई भी सप्लाई हो किसी भी मॉडल की हो, ठीक है ना। ये सबसे पहले आपका टारगेट है। अच्छा, अब यहाँ पर सवाल ये होता है कि यहाँ इसकी जो पिने हैं ना वहाँ पर करंट कितना आना चाहिए। तो दोस्तों जितना करंट इनपुट आप 220 वोल्ट दे रहे हैं इतना ही करंट यहाँ पर 220 वोल्ट इनपुट ही आना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर 220 वोल्ट आ रहा है तो अब जनाब आपने सोचना है कि यार ये रास्ते में जो इतने कंपोनेंट लगे हुए हैं इनका भी तो कोई मकसद होगा ना। करंट कंपनी जो है ना वो डायरेक्ट जनाब ये जो ब्रिज है आप यहाँ से करंट इसकी दो पिन्ने हैं ना वहाँ पर भी तो कंपनी डायरेक्ट करंट दे के यहाँ पर आगे करंट जनाब जा सकता था। तो ये रास्ते में इतने ज़्यादा कंपोनेंट किस लिए लगे हुए हैं तो दोस्तों इनका भी मैं आपको थोड़ा सा तारफ़ करा दूं ताकि आपको जो है ना एक सही समझ लग सके, ताकि अगर आप न्यू सीखने वाले हैं तो आपको इल्म में भी इस तरह इजाफा हो सके। दोस्तों सबसे पहले जब हम 220 वोल्ट करंट देते हैं ना न्यूट्रल फेस का, ठीक है ना, तो ये जो करंट है ना ये एक करंट जो होता है ना वो तकरीबन ज़्यादातर इसकी एक पिन पे चला जाता है, या बाद औक़ात जो है ना कंपनी डबल फ्यूज़ लगा देती है, या ज़्यादातर जो है ना करंट वो इन कंपोनेंट के अंदर से होता हुआ डबल जो है न्यूट्रल फेस वो होता हुआ इन दोनों पिनों पर आ जाता है। अच्छा, जब ये जनाब सबसे पहले तो जब एसी यहाँ पर इन करंट यहाँ पर इन किया जाता है ना तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर एक फ्यूज़ लगा होता है। आपको पता है फ्यूज़ जो है ना इसका काम तो ये होता है कि अगर कोई किसी किस्म की कोई भी शॉर्टिंग वगैरह सर्किट में आ रही है तो ये फ्यूज़ जल जाता है, जिसकी वजह से सर्किट जो है ना वो बहुत ज़्यादा जलने से बच जाता है, या ओवर वोल्टेज जो पीछे से करंट आता है तो उसकी वजह से भी फ्यूज़ जल जाता है। तो दोस्तों ये होता है मेन मकसद फ्यूज़ का। अब कंपनी ने एक ये बहुत ही अहम चीज़ लगाई हुई है, इसको मूव कहते हैं, मेटल ऑक्साइड रेजिस्टर। दोस्तों इसका काम ये होता है कि ये न्यूट्रल फेस के दरमियान में होता है, ठीक है ना। अभी मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर कॉपी पे भी प्रैक्टिकल भी थोड़ा सा बता दूँ ताकि आपको ना अच्छी तरह समझ लग सके। अब ये देखें ना, अब ये जनाब न्यूट्रल फेस है, यहाँ से 220 वोल्ट इन हो रहा है, ठीक है ना यहाँ पर। अब ये जनाब ये दो पिने जनाब ये है ब्रिज की, ठीक है, एक पिन ये है और ये है और दो इसकी पिने ये है ब्रिज है, ठीक है ना। इसके दरमियान वाली पिन पर यहाँ पर 220 वोल्ट एसी ही होता है, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे बताया था इसकी दरमियान वाली पिनों पे। अब ये देखें ना, अब 220 वोल्ट यहाँ से यहाँ तक ब्रिज तक आ रहा है, तो अब आपने ये देखना है कि ये ब्रिज जो है ना इसके दरमियान में जितने भी ये कंपोनेंट लगे हुए हैं ना ये किस मकसद के लिए हैं, किस मकसद के लिए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कंपनी ने जनाब एक यहाँ पे फ्यूज़ लगाया हुआ है, फ्यूज़, ठीक है ना। ये भी आगे किसी किस्म की शॉर्टिंग होगी तो ये फ्यूज़ जल जाएगा। उसके आगे जनाब यहाँ पर एक कंपनी ने लगाया हुआ है MOV मूव, ठीक है, मेटल ऑक्साइड ये रजिस्टर जो होता है। तो इसका काम ये होता है कि ये न्यूट्रल फेज के दरमियान में होता है। जब भी पीछे से ओवर वोल्टेज होती है ना तो इसकी जो पिन्नी होती है ना ये
ये ज़्यादा हीट अप होने की वजह से, ज़्यादा वोल्टेज होने की वजह से ये ब्लास्ट हो जाता है, जिसकी वजह से इसकी दरमियान में जो पिन्नी होती है ना आपस में, इस तरह की ये आपस में जो है ना जुड़ जाती हैं, जिससे जो है ना करंट वो आगे सर्किट में नहीं जाता और पीछे फ्यूज़ जल जाता है, जिसकी वजह से जनाब ये जो सर्किट है ना वो ओवर वोल्टेज से बच जाता है और आगे बहुत ज़्यादा चीज़ें जलने से बच जाती है। ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों ये आपको नज़र आ रहा है कि कोयल है दोस्तों, ये कोयल भी एक किस्म का जो है ना ये फ्यूज़ ही है। ठीक है ना। इसके अंदर से भी करंट डायरेक्ट जो है ना गुजर के आगे जा रहा है, किसी किस्म की कोई थोड़ा हल्की बहुत जो है रुकावट तो होती है, लेकिन ये जनाब उसी तरह करंट को आगे जाने देती है। ये कोयल लगी होती है। उसके बाद जनाब ये इस तरह के एक उन्होंने दूसरा रजिस्टर लगा होती है, कोयल की किस्म होती है, लेकिन ये भी न्यूट्रल फेज़ के जनाब दोनों करंट जो होते हैं न्यूट्रल फेज़ उसकी पिन्ने पे लगा होता है। ये भी ओवर वोल्टेज की सूरत में बाद का ब्लास्ट हो जाता है और करंट रुक जाता है। और उसके बाद आगे ये कोयल लगी हुई है, ये भी कोयल दोस्तों इसी कोयल की तरह काम करती है, यानी एक फ्यूज़ के टाइप काम करती है। बाद का तो वोल्टेज जो है ना वो ओवर होने की सूरत में ये भी अक्सर अंदर से ख़राब हो जाती है और करंट जो है ना रुक जाता है। ठीक है ना। और उसके बाद दोस्तों ये जनाब एक छोटा पीएफ टाइप का लगा होता है, ये वैसे जो है ना एक प्रोटेक्टर लगा हुआ है, इसका ख़ास जो है ना ज़्यादा काम नहीं होता। यहाँ से करंट जनाब मूव से ये फ्यूज़ मूव से होता हुआ ये कोयल के अंदर से इस तरह गुजरता हुआ ये जनाब यहाँ पे आ जाता है। तो इसी तरह 220 वोल्ट जो होता है ना वो यहाँ पर इस ब्रिज तक आ जाता है। ठीक है ना। अब जो ब्रिज होती है ना इसका आगे काम क्या होता है, ये ब्रिज लगी हुई, अब आगे से जनाब काम शुरू हो जाता है डीसी करंट का। ये ब्रिज जो होती है ना ये दोस्तों डीसी में कन्वर्ट कर देती है। अब करंट जो है ना होता वही 220 वोल्ट ही है, लेकिन अब करंट जो है ना अब चला गया है डीसी में। ठीक है। अब डीसी में करंट जो आगे चला जाता है वो जाता है जनाब मेन कैपेसिटर जो है ना यहाँ पर। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना यहाँ तक फ़िलहाल हम लेक्चर को क्लोजिंग करते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है ना लेक्चर लंबा हो जाएगा। इंशाल्लाह मज़ीद अगले कोर्स में भी आपको जनाब इसकी नेक्स्ट जो कोर्स होगा ना उसमें मैं आपको तफसील के साथ स्टेप बाय स्टेप जो समझाऊंगा कि करंट कहाँ पर कितना आता है, कौन सा कंपोनेंट कौन सा काम करता है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त समझ लगेगी। दोस्तों अगली वीडियो तक मुझे दी इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।